दोस्तों आज हमारे पास एक लोएड की एलसीडी जिसका मॉडल नंबर है L/HU, ये हमारे पास आज रिपेयर होने आई थी। तो इसमें एक हमारे पास फॉल्ट आया था नो साउंड का। तो इसका नो साउंड का फॉल्ट कैसे निकालना है सारी इसकी मैं विधि आपको बताने लगा हूँ। तो कल तक अभी प्रॉब्लम आए तो आप बहुत ईजी सॉल्व भी कर सकते हो। एक्चुअली बेसिकली हम जो फॉल्ट है पे निकाल चुके हुए हैं। तो इसमें सारी मैं आपको कंप्लीट अभी जानकारी देने लगा हूँ को भी साउंड का फॉल्ट कैसे निकालना है, क्योंकि ये किसी भी एलसीडी एलईडी टीवी में फॉल्ट आए तो बहुत इजी आप निकाल भी सकते हो। तो इसका सबसे पहले ट्रिक तो जैसे हमारा ये साउंड का आईसी था, ऑडियो आईसी काम नहीं कर रहा था, तो इसमें हमारी एक्चुअली यहाँ हमारा एक्चुअली बेसिकली इसमें पहले मैं बता दूँ ये प्री एम्पलीफायर इसमें काम कर रहा था। और हमारी हेडफोन की सॉकेट पे हमारी साउंड आ भी रही थी। ये हेडफोन की सॉकेट वैसे हमने पहले निकाल दी हुई है। तो कहने का मतलब है हेडफोन की सॉकेट पे हमारी साउंड हेडफोन हमारे चल रहे थे, पर हमारा प्री एम्पलीफायर काम कर रहा था। और बेसिकली हमारी ये जो साउंड का आईसी है बेसिकली ये हमारा काम नहीं कर रहा था, क्योंकि इसकी एक और ये इसका वैसे आईसी नंबर है TPA 1517NE और इसकी 1 और 10 पे हमारा प्री एम्पलीफायर की जो सिग्नल इन होते हैं वहाँ प्री एम्पलीफायर सिग्नल इन यानी हो रहा था, पर हमारी साउंड का आईसी काम नहीं कर रहा था। ये साउंड को आईसी की चेक करने की वैसे मैं विधि बता देता हूँ। एक तो हमारा प्री एम्पलीफायर जहाँ सिग्नल पहुँच रहे थे, और दूसरा हमारा इसकी 12 वोल्ट सप्लाई भी पहुँच रही थी, और तीसरा अब इस आईसी को कभी चेक करना हो तो बेसिकली क्या होता है हमारी 12 वोल्ट हमारी अगर सप्लाई है तो इसकी दो स्पीकर लगे हैं, दोनों स्पीकरों की आउटपुट पे सीधा हाफ वोल्टेज होने चाहिए। अगर हाफ वोल्टेज आते हैं तो हमारा ये आईसी सही है। दोनों स्पीकरों की आउटपुट पे हमारे हाफ वोल्टेज आते हैं, यानी 6 वोल्ट आने चाहिए, क्योंकि 12 वोल्ट सप्लाई से हाफ वोल्टेज वैसे स्पीकर की आउटपुट पे जाते हैं। तो ये तो हमारे स्पीकर की आउटपुट पे हाफ वोल्टेज नहीं पहुँच रहे थे, तो बेसिकली ये हमारा आईसी ख़राब था। पहले तो मैं थोड़ी हिंट आपको दे दी है। तो अब इसके बाद हमने करना क्या, अभी आपके पास कभी प्रॉब्लम आए तो ये देखो, जैसे हेडफोन की सॉकेट पे हमारी साउंड आ रही थी, हमारा हेडफोन चल रहे थे, तो उसके बाद हमने क्या किया, हमने दूसरा एक ऑडियो बोर्ड एक लगा दिया हुआ है। ये देखो हमारा ऑडियो बोर्ड लगा दिया हुआ है। और ये ऑडियो बोर्ड वैसे मार्केट में ईजी मिल जाते हैं। ये 12 वोल्ट की सप्लाई हमने दे दी हुई है, और दो स्पीकरों की आउटपुट हमने यहाँ से उठा ली हुई है। और प्री एम्पलीफायर से हमने देखो, जहाँ प्री एम्पलीफायर की हमारी यहाँ हेडफोन की सॉकेट पे प्री एम्पलीफायर यानी प्री सिग्नल हमारा ऑडियो सिग्नल पहुँच रहा था, वो उठा के हमने देखो प्लेट को दे दिया हुआ है। तो अब हमारा पेन ड्राइव पे भी आवाज़ आएगी, हमारी HDMI पे भी आवाज़ आएगी, और हमारा ऑडियो वीडियो पे भी आवाज़ आएगी इस केस में। तो एक तो हमारा ये पर्पस सोल्व हो गया। ये हमारा साउंड का आईसी अगर हमारा पास नहीं मिलता या नहीं चेंज होता, क्योंकि डबल प्रिंटिंग होती है कई बार, तो ये हमने प्लेट लगा के हमारी तो प्रॉब्लम तो सोल्व हो चुकी हुई है। तो बेसिकली अब कभी आपके पास ये किसी भी LCD LED टीवी में बहुत इजी ऐसे ही प्लेट लगा सकते हो, जहाँ हेडफोन की सॉकेट लगी हुई है। बेसिकली जहाँ हेडफोन की सॉकेट आपकी लगी होगी वहाँ ऐसे ही कनेक्शन यहाँ आईसी से भी उठा सकते हो। जहाँ प्री एम्पलीफायर जैसे 1 और 10 पे हमारा इनपुट है, हमारी 1 और 10 पे भी मतलब प्री ऑडियो सिग्नल इन हो रहा था, तो वो उठा के हम इस पे दे सकते हैं, जहाँ हमारी हेडफोन सॉकेट से उठा के दे सकते हैं। पर कई बार क्या होता है, ये हेडफोन की सॉकेट अक्सर कई बार क्या होता है हमारी शॉर्ट हो जाती है या ख़राब हो जाती है। इसको खोल के बेसिकली साफ़ करना पड़ता है, तो भी हमारी प्रॉब्लम सोल्व हो जाती है। कई बार इसके टर्मिनल को डायरेक्ट भी करना पड़ता है हेडफोन सॉकेट ख़राब होने के चक्कर में। तो ये कई प्रॉब्लमें होती हैं। जो नो साउंड का फॉल्ट आ जाता है कहीं LCD LED में, तो हमारी ये प्रॉब्लम बेसिकली आज हमारे पास जो सेट था उसमें तो ऑडियो आईसी हमारा ख़राब था, तो हमने ये एक्चुअली प्लेट लगा दी हुई है, तो हमारी ये प्रॉब्लम सोल्व हो चुकी है, हमारी साउंड भी आ चुकी हुई है। तो कभी आपके पास ये प्रॉब्लम आए तो बहुत ईजी आप ये सोल्यूशन कर सकते हो। ओके, थैंक यू दोस्तों।